ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا اور وہی تو ہے اللہ جس نے تمام زمین پر جو کچھ پیدا کیا تمہارے لیے پیدا کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں ان الدنیا خلقت لکم بے شک یہ دنیا جو ہے تمہارے لیے تخلیق دی گئی وانتم خلقتم بالآخرۃ تم پیدا کیے گئے ہو آخرت کے لیے تم اس دنیا کے لیے پیدا نہیں کیے گئے کن فی الدنیا کا انہ کا غریب و نواب رسل اس دنیا سے ایسے گزر جاؤ جیسے کوئی غریب ہوتا ہے لا تعلق کی ظاہر کرتے ہوئے جو یہاں پھنس گیا وہ وبال میں پھنس گیا والذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا ابھی یہ تمہید ہے اصل میں اگلے رکوع کی ثم استوى الی السماء فسواهن سبع سماوات پھر وہ اس تخت سلطنت پر جلوہ فرما ہوا اس کائنات کا گویا کہ نظام بھی وہی چلا رہا ہے اس نے سات آسمان تخلیق کیے وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ اور وہی ہے جو کہ ہر شے کا علم رکھنے والا ہے اب چوتھا رکوع آ رہا ہے وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً انسان کی تخلیق اور یہ قصہ آدم و ابلیس قرآن مجید میں سات مرتبہ نقل ہوا ہے ترتیب کے اعتبار سے کیونکہ مدنی سورت ہے مدنی قرآن پہلے لایا گیا چار تسلسل کے ساتھ سورتیں آئیں تو اس اعتبار سے ترتیب نزولی کے اعتبار سے یہ ساتواں مقام ہے جبکہ مکی قرآن میں چھ مرتبہ یہ قصہ پہلے ریپیٹ ہو چکا ہے لیکن ہر جگہ پر ایک نئی ہدایت ہمارے سامنے آئے گی جیسے مثال کے طور پہ سورہ کہف میں فرمایا گیا کانا من الجن عام طور پہ جو ہے ہمارے ہاں یہ غلط العام بھی ہے بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ابلیس بھی شاید شیطان بھی شاید کوئی فرشتہ تھا جس نے اللہ کا کہنا نہیں مانا اور راندہ درگاہ ہو گیا لیکن قرآن مجید نے اس کی حقیقت کو بیان کر دیا کہ کانا من الجن یہ فرشتہ نہیں تھا جنوں میں سے تھا تو وہ آئے گا سورہ کہف میں جا کر کے یہاں ابھی بظاہر ایسے محسوس ہوگا کہ شاید یہ فرشتہ تو نہیں تھا لیکن یہ فرشتہ نہیں تھا وَإِذْ قَالَ جب تمہارے رب نے یعنی اس وقت کا ذرا انسانوں تصور کرو جب تمہارے رب نے وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ فرشتوں سے یہ کہا تھا انی جاعل فی الارض خلیفہ کہ میں زمین میں ایک خلیفہ بنانے والا ہوں عام طور پہ ہم خلیفہ کے متعلق سمجھتے ہیں کہ شاید کوئی مر جائے جو اس کا جانشین ہوتا ہے وہ خلیفہ ہوتا ہے خلیفہ ایک ہوتا ہے اصل میں نائب جو نیابت کرتا ہے ایک اصل حاکم ہے اور اس کے احکامات کی تنفیذ کرنے والا جو ہے وہ خلیفہ ہوتا ہے اسے سادہ سی مثال سے اگر سمجھیں دیکھیے مثال آگے سامنے سمجھانے کے لیے جس طرح کسی زمانے میں انگریزوں کی حکومت ہوتی تھی برصغیر تو اصل حکومت کس کی تھی تاج برطانیہ کی وہ جو وہاں بادشاہ یا ملکہ ہوتی تھی یا وہاں کی پارلیمنٹ جو سوورن کہلاتی تھی قانون اس کا تھا یہاں ہوتا تھا وائسرائے وائسرائے اس قانون کو جو برطانیہ کی ملکہ کا یا بادشاہ کا قانون ہوتا تھا اسے نافذ کرتا تھا برصغیر میں حاکم وہ تھا اس کا نیابت کرنے والا وہ تھا ہاں البتہ جہاں کہیں ایکسپریسلی کوئی انسٹرکشن اس کی طرف سے نہیں ہوتی تھی تو وہاں وہ خود فیصلہ کرتا تھا کہ میں نے یہاں کیا کرنا یہی حیثیت انسان کی ہے اس کائنات میں حاکم اعلیٰ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے سوورن وہ ہے اس کے احکامات کی تنفیذ کرنا اپنے آپ پر بھی اور اس روئے زمین پر بھی یہ خلیفہ کا کام ہے جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کوئی ایکسپریسلی ہدایت نہیں موجود ہے وہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے اور جہاں وہ دونوں چیزوں میں کوئی معاملہ نہ مل رہا ہو جیسے جدید زمانے کے کچھ معاملات ہیں تو وہاں قیاس سے اجتہاد سے جو کہ یہ دیکھتے ہوئے کہ اللہ اور رسول کے حکم کے دائرے کے باہر نہ چلا جائے یہ خلیفہ کا کام ہے تو فرمایا کہ میں روح زمین پر ایک خلیفہ جو ہے وہ پیدا کرنا چاہتا ہوں بنانے والا ہوں قالوا تجعل فیہا من یفسد فیہا ویفسک الدماء انہوں نے عرض کیا کہ کیا زمین پر کسی ایسے کو خلیفہ مقرر کرنا چاہتے ہیں جو اس انتظام کو بگاڑ دے گا اور خون ریزیاں کرے گا دیکھیے ان کے سامنے تھا وہ
जमाना जब जिन यहां पैदा किए गए, जिन इंसान से पहले पैदा किए गए और उन्होंने जमीन पे बहुत फसाद क्रिएट किया, तो एक तसव्वुर वो भी था फरिश्तों के जहन में शायद, वल्लाहु आलम। बहरहाल उन्होंने एक बात कही, वनहनु नुसब्बिहु बिहमदिका वनुकद्दिस लक। अब उन्होंने समझा कि शायद अल्लाह अपनी इस इबादत के, जिसे हम इबादत समझते हैं, तस्बीह और तकदीस के लिए बनाना चाहता है, तो फरमाया कि हाँ अल्लाह, हम तेरी हमदो सना के लिए, तेरे शुक्र के लिए, तस्बीह के लिए हम तो हैं ना, हम कर रहे हैं। हम अब काला इन्नी आलमो मा ला तालमून, अल्लाह ने फरमाया कि जो मैं जानता हूँ तुम नहीं जानते। वह अल्लामा आदम अल अस्मा अकुल्लाहा, तो हमने आदम को कुल के कुल अस्मा, इल्मुल अस्मा कुल का कुल सिखा दिया। इसे हम कहते हैं नाम को, हर चीज़ का एक नाम है, ये गिलास है, ये पानी है, ये कप है, ये नाम है ना। तो गोया फिजिकल नॉलेज जो भी मुमकिन था आदम से लेके इख्तिताम दुनिया तक, तमाम का तमाम पोटेंशियली आदम के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने वदियत फरमा दिया। अब वक्त के साथ साथ उसकी एक्सफोलिएशन हो रही है, वो बाहर आ रहा है, वो नॉलेज निकल रहा है। जब ये पूरा हो जाएगा, क़यामत का वक्त आ जाएगा, फिर यहाँ रहने का कोई बुनियाद है ही नहीं। ये इल्मुल अस्मा आदम के अंदर मौजूद, वो अल्लाह ने अता किया। वो अल्लाम आदम अल अस्मा अकुल्ला तुम आरज अहम अल मलाइकते, फिर वो सामने रखा फरिश्तों के कि ये फ़काला अम्बेऊनी वे अस्मा ए हा उला इन कुन तुम सादिकीन, कि अगर तुम्हारा ख्याल सही है कि ये फिर खलीफा जो है इसे इंतज़ाम बिगड़ जाएगा, तो ज़रा ये इल्मुल अस्मा तुम भी हमें सुनाओ, इन चीज़ों के नाम बताओ जो हमने आदम को सुनाए। कालू, तो फरिश्ते बोले सुबहानका अल्लाह तो पाक है, ला इल्मा लना, हमें इसका कोई इल्म नहीं, इल्ला मा अल्लमतना, सिवाय उसके जो तूने हमने सिखाया, जो कुछ तो हमें सिखा, जो जितना तूने हमें इल्म दिया हम तो उसके मुकल्लफ़ हैं, वही जानते हैं, ये तो हमारे लिए कोई नई शय है। इन्नका अंतल अलीमुल हकीम, बेशक यकीनन तू सब कुछ जानने वाला और समझने वाला। काला या आदमो, इस पर अल्लाह तबारक तआला ने आदम को हुक्म दिया, अम्बे हम बे अस्मा हम, कि तुम इन चीज़ों के नाम बताओ, ज़रा बताओ ये इल्मुल अस्मा। फलम्मा अम्बा हम बे अस्मा हम, तो फिर आदम ने जो है वो सब नाम बता दिए। काला अल्लाह मकुल लकुम, अल्लाह ने फरमाया क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था फरिश्तों, इन्नी आलम वायब समा वात वलर, कि मैं जानता हूँ जो कुछ के आसमान और ज़मीन का गायब है। वालम मा तुबदूना व मा कुम तुम तक तो मोन, और वो तमाम हकीकतें जो तुम जाहिर करते हो वो भी मुझे मालूम है, और जो तुम छुपा के रखते हो वो भी मुझे मालूम। हकीकत का इल्म सिर्फ मुझे है। वाइस कुल नलिन मलाइकती, फिर अल्लाह तबारक तआला ने हुक्म दिया फरिश्तों को, इस जुदूल आदमा, इस आदम को सजदा कर, इसके सामने झुक जाओ। फसजदू इल्ला इबलीस, सब झुक गए सिवाय इबलीस के। अबा, उसने इनकार कर दिया। वस्तकबरा, और अपने बड़ाई के घमंड में पड़ गई। दो चीज़ें, अबा वस्तकबरा, ये इस्तकबार भी दो चीज़ों पर मुश्तमिल होता है। इस्तकबार सिर्फ तकब्बुर नहीं है, एक है दूसरों के सामने अपने आप को बड़ा बनाना, ये तकब्बुर होता है, मैं अकड़फू में रहूं और दूसरों को हकीर समझूं, ये भी एक तकब्बुर की कैफियत है। और एक इंसान अपने आप में अपने आप को बड़ा समझना शुरू कर दे, ये दोनों चीज़ें मिलके इस्तकबार बन जाती। तो गोया वो, उसे ये गुमान भी था कि मेरी तख्लीक आग से हुई है तो मादा बेहतर, लिहाजा मैं आला हूँ। और दूसरा उसने तकब्बुर ये किया कि अल्लाह के बिलमुकाबिल खड़े होकर के उसके हुक्म मानने से इनकार कर दिया, ये भी तकब्बुर की कैफियत थी। अबा इनकारी हुआ, वह इस्तकबरा, और बड़ाई के घमंड में पड़ गया। वकाना मिनल काफिरीन, और फिर वो ना मानने वालों में यानी ना फरमानों में और काफिरों में शामिल हो गया। वकुलना या आदम उसको नंता व जौजो कल जन्ना, फिर हमने आदम से कहा कि जाओ तुम और तुम्हारी बीवी दोनों जन्नत में बाग में जाकर रहो। वकुला मिनहा, और खाओ वहाँ से, रगदन है सोशे तुम्हारा, जहाँ से जी चाहे बफरागत, जैसे मर्जी खाओ। वला तकरब हाजे ही शजारा, लेकिन ये एक मखसूस कोई पौधा है, दरख्त है, इसके करीब मत जाना। फतकूना मिनत ज़ालिमीन, वरना तुम दोनों ज़ालिमों में से हो जाओ। फ़अज़ल्लाहुम शैतान, नतीजा क्या हुआ, शैतान ने उन दोनों को जो है वो बहका के अपने ढप पर डाल दिया। फ़अज़ल्लाहुम शैतान अनहा, फ़अख़रजहुमा मिम्मा काना फ़ी, और उसने उन्हें उस हालत से यानी जन्नत से निकलवा के छोड़ा। वकुल नहबे तो बाद बाज न दू, तो फिर हमने उसे कहा, हमने हुक्म दिया, अब तुम सब के सब यहाँ से नीचे उतर जाओ।
ये हबूत जो है ये होता है किसी बुलंद जगह से नीची जगह पर आना। अभी हम नहीं जानते कि ये जन्नत वो है जन्नतुल फिरदौस, और यकीनन बहुत से अक्सर बल्कि मुफस्सरीन ने कहा कि वो जन्नत नहीं है, ये कोई और मकाम है, और हो सकता है ये मकाम जो इसी रूए ज़मीन पर हो, कोई बुलंद मकाम, कोई बहुत खूबसूरत अच्छा मकाम जहाँ अल्लाह तबारक ताला ने आदम और हव्वा को रखा, लेकिन फिर एक हुक्म अदूली की पादाश में उन्हें नीचे उतार दिया। ये हुक्म अदूली क्या थी, किस तरीके से हुई, इसकी तफसील जो सूरह आराफ में जा थोड़ा वहाँ इंशाल्लाह इसे अपने मुताले में हम लेंगे। वलकुम फिल अर्द मुस्तकर्र व मताउन इलाही, अब तुम फरमाया बाज़ुकुम लिबाज़ नदु, अब तुम एक दूसरे के दुश्मन हो और तुम्हारे लिए अब ठिकाना है ये ज़मीन, और तुमने एक ख़ास वक्त तक वहाँ वक्त गुजारना है, वहाँ रहना है। फ़तलक़ा आदम मिन रब्बिही कलिमातिन, फिर अल्लाह ने अपने रब से कुछ कलिमात सीखे। फ़ताबा अलैह, तो अल्लाह ने उन कलिमात के उसके कहने यानी उसके ज़रिए से तौबा करने पर अल्लाह ने उन्हें माफ़ कर दिया। इन्नहु वत्तवाबुर रहीम, क्योंकि वो है ही बड़ा माफ़ करने वाला। देखिए यह है फ़र्क आदमियत या इंसानियत और शैतनत के दरमियान। शैतान के सामने भी उसने भी एक जुर्म किया, अल्लाह का हुक्म मानने से इनकार किया, लेकिन तकब्बुर किया और उस पर जम गया। इंसान ने भी मासियत की, उसने भी अल्लाह के हुक्म की उदूली की, उस दरख्त में से या उस पौधे में से उसे चख लिया या जो भी सूरत हाल बनी, लेकिन एहसास हुआ, शर्मिंदगी हुई, अल्लाह से दुआ की, अल्लाह ने कलिमात सिखाए, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन, और अल्लाह तबारक व तआला ने माफ़ फरमा दिया। इंसान या आदम, शर्फ इंसानियत यह है कि वो अगर गुनाह हो जाए, शर्मिंदा हो, अल्लाह से रुजू करे, माफ़ी मांग ले, ये शर्फ इंसानियत है। और अगर वो गुनाह करके गुनाह पर जरी हो जाए तो वह शैतान का साथी। इन्नहु हुवत तवाबुर रहीम, यकीनन अल्लाह रहम करने वाला है। कुल नहबतु मिन्हा जमिया, हुक्म हुआ कि तुम यहाँ सब यहाँ से उतर जाओ। फइम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन फमन तबिया हुदाया फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, फिर जब जब मेरी तरफ से तुम्हें हिदायत पहुँचेगी, जो कोई उस पर अमल करेगा, उसकी पैरवी करेगा, उसके लिए ना कोई खौफ होगा ना कोई रंज होगा। वल्लज़ीन कफरू व कज़्ज़बू बिआयातिना, और जो कुफर की रविश इख्तियार करेंगे, हमारी आयात को मानने से इनकार करेंगे, झुटलाएंगे, उलाइका असहाबुन नार, वो होंगे जहन्नम में जाने वाले। हुम फीहा खालिदून, और वो हमेशा हमेशा वहाँ रहेंगे। दो इल्म का जिक्र आ गया, इल्मुल अस्मा, जिस पर खिलाफत ज़मीन का इन्हिसार है, वो भी आदम को दे दिए गए, और इल्म हिदायत, जिस पर आखरत का इन्हिसार है, उसका जिक्र भी कर दिया गया कि आदम को हमने दोनों चीज़ों से पूरी तरह मुसल्ले करके इस रूए ज़मीन पर भेजा। अब कोई ये नहीं कह सकता अल्लाह हमें पूरा रास्ता मालूम नहीं, दुनिया में भी तरक्की करो, अल्लाह तबारक व ताला के दिए गए को इस्तेमाल करो, और आखिरत भी बनाओ, दुनिया को अपना मुस्तकबिल या अपना जो है वो नस्बुल ऐन मत बनाओ, इसलिए कि जितने दिन यहाँ रहना है उससे तुमने मुस्तफ़ीद होना है, और उसके बाद असल ज़िंदगी तुम्हारी आखरत की ज़िंदगी है। लिहाजा वहाँ का हुज़्न व मलाल वो ख़त्म होना किस पर होगा, फ़इम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन फ़मन तबिअ हुदाया, जब जब भी तुम्हारे पास हिदायत पहुँचे। और आज हमारे पास हिदायत क्या पहुँची है, अल कुरान अल मजीद, दी फाइनल गाइडेंस हमारे पास मौजूद है, जो कोई इसकी पैरवी करेगा उसके लिए ना कोई हुज़्न है ना कोई मलाल। अब किताब शुरू हो रहा है बनी इसराइल से, दो रुकू और पढ़ लें फिर इंशाल्लाह आठ रकत नमाज अदा कर लेंगे। या बनी इसराइल उस्कुरु निअमति अल्लती अनअमतु अलैकुम वाउफू बिअहदी ऊफी बिअहदीकुम व इय्याया फरहबून, ऐ बनी इसराइल जरा मेरी नेमतों को याद करो जो हमने तुम्हें अता की थी, और उस अहद को भी पूरा करो जो तुमने मेरे साथ किया था। अगर तुम वो करोगे ऊफी बिअहदीकुम, तो जो मैंने तुमसे अहद किया था बख्शिश का अहद, वो मैं पूरा करूँगा। फ़ैया या फरहबून, और मुझसे डरो, मेरी खशियत इख्तियार करो। वह आमिनू, अब देखिए यहाँ जो अहम चीज़ है उसे जहन में रखिएगा, क्योंकि आगे रुकू में एक इश्काल आएगा, उस रफ़ा यहाँ से होगा। ये इस पूरी सूरह मुबारका में कुछ मकाम आएंगे और कुरान मजीद में भी आगे आएंगे जहाँ ईमान बिल रिसालत का जिक्र नहीं है, ईमान बिल्ला ईमान आखरत का जिक्र है, और अल्लाह ने वहाँ बख्शिश की नबीद भी सुनाई। वहाँ जान लीजिए कि ये रुकू, जैसे मैंने पहले अर्ज किया था कि एक ब्रैकेट खींच लें, उसके अंदर एक रकम है बाहर भी एक रकम है,
वो मतलब ये होता है कि ये रकम उस रकम से हर मकाम पर जो है वो ज़र्ब खाती चली जाएगी। तो ये दावत ईमान बिर रिसालत अब बनी इसराइल को यहाँ दी जा रही है कि ईमान लाओ, आवा आमिनो बिमा अनजल तुम सद्दिक लिमा माकुम, उस किताब पर जिसकी ताईद तुम्हारे पास पहले से मौजूद है, जो हमने अब नाजिल की है मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वला तकूनु अव्वला काफिरिन बिही, और तुम ही सबसे पहले इनकार करने वालों में शामिल मत हो जाओ। ये तुम जानते हो, तुम्हारी किताबों में पेशी मौजूद है और तुम ही सबसे पहले इनकार कर दो कि हम नहीं मानते, कितना बड़े जुल्म की बात है। वला तश्तरू बि आयाति समनन कलीला, और मेरी आयात को थोड़ी सी कीमत पर मत फरोख्त करो, यानी दुनियावी मुफाद के लिए तुम इस ईमान से इनकार मत करो। व या फत्तकून, और मेरे गज़ब से बचने की कोशिश करो। वला तलबसुल हक बिल बातिल, और देखो बातिल पर हक पर बातिल का रंग मत चढ़ाओ और उसे मशकूक बना मत बनाओ। व तकतमुल हक, ताकि हक को तुम छुपा लो, अंतुम तालमून, जबकि तुम जानते हो, यानी जानते बूझते हक को मत छुपाओ। तुम जानते हो कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, कुरान अल्लाह का कलाम है, काबतुल्लाह हकीकी मस्जूद इंसान है। कुरान अल्फाज जो तहवील क़िबला के सिलसिले में इंशाल्लाह कल हमारे मुताले में आएंगे कि ये तो आपको ऐसे पहचानते हैं जैसे कोई शख्स अपनी औलाद को पहचानता। व अकीमुस्सला, नमाज कायम करो, वात ज़कात, ज़कात अदा करो, वरकऊ मार राकेईन, और झुकने वालों के साथ झुको। अतामरून नासा बिल बिर्रे व तंसौना अनफुसकुम अंतुम तत्लूनल किताब, क्या तुम्हारा लोगों का यह हाल है कि दूसरों को तो नेकी की तलकीन करते हो और अपने आप को भूल जाते हो? ये क्या रविश तुमने इख्तियार की? ये दो उंगली है ना इंसान की, दूसरों को जो है वो राह हिदायत पर आ जाओ, ये कर लो वो करो, और आप अपने आप को भुलाते हो, जबकि तुम किताब तुम्हारे पास मौजूद की तिलावत कर रहे हो। अफला ताकिलून, क्या तुम अकल से बिल्कुल काम नहीं लेते? वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाह, इस्तियानत इख्तियार करो सब्र और नमाज के साथ। यही हिदायत मुसलमानों के लिए आएगी कल इंशाल्लाह 20वें रुकू में, जब हम जाएंगे 19वें रुकू का आगाज होगा, या यो लजीन आमनुस इस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाह। तो यहाँ यहूद को ये कहा जा रहा है वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाह, सब्र और नमाज से मदद लो। इन नहा द कबीरत, हाँ ये बड़ी भारी पड़ती है, लेकिन इल्लाल खाशईन, सिवाय वो जो अल्लाह से डरते हैं। अगर तुम्हारे अंदर खौफ खुदा है तो तुम्हें ये बोझ नहीं लगेगी, और अगर तुम अल्लाह के सामने जरी हो गए हो, बिल्कुल ढीठ ही हो गए, तो फिर यकीन तुम्हारी मुश्किल पड़ेगी। अल्लज़ीना यज़ुन्नून अन्नहुम मुलाकू रब्बिहिम, जो समझते हैं, यानी उनके लिए भारी नहीं है जो कि फरमा बरदार भी हों, और वो समझें कि एक दिन अल्लाह से मिलना है, मुलाकात होनी है। वह अन्नहुम इलैहि राजिऊन, और लौट के पलट कर भी उसी की तरफ जाना है। या बनी इसराइल उस्कुरु नेमति अल्लती अनअमतु अलैकुम वअन्नी फज्जलतुकुम अलल आलमीन, बनी इसराइल याद करो मेरी नेमत, जब मैंने तुम्हें नवाजा था, और उस बात को कि तमाम जहान वालों पर तुम्हें फजीलत अदा की थी। अब यहाँ से ये ब्रैकेट, ये भी एक ब्रैकेट है, यहाँ शुरू हुआ मजमून इन्हीं अल्फाज से, और ये 15वें रकू की पहली आयत यही है, गोया इसके दरमियान सारी बात जो है गुफ्तगू कि तुम्हें हमने किस कदर फजीलत और किस आला मकाम पर बिठाया था, लेकिन तुमने क्या किया, तुम कैसे एहसान फरामोश निकले, तुमने अल्लाह की मासीयत और एहसान फरामोशी के साथ ज़िंदगी गुजारती, उन नेमतों को जो है वो ठोकर मार दी। वत्तकू यौम अल्ला तजी नफ्सन नफ्सन शैया, डरो उस दिन से जब कोई नफ्स जी नफ्स किसी जी नफ्स के काम नहीं आए। वला युक्बलु मिन्हा शफ़ातुन, किसी से सिफारिश कबूल नहीं की जाएगी। वला युख़ज़ु मिन्हा अदल, और ना ही किसी कोई जो है वो उसके अदल के बारे में कोई रुकावट पैदा कर सकेगा। वला हुम युनसरून, और ना ही किसी को कहीं से मदद हासिल, ना कोई फिदिया चलेगा, ना कोई गिव एंड टेक होगी, ना कोई सिफारिश चलेगी। उस दिन तो अल्लाह के हाथ में फैसला होगा और आमाल पे दारो मदार होगा, बाकी उसकी रहमत है जो काम करे। और याद करो वह इज़्ज़त जैनकुम मिन आले फिरौन, जब हमने तुम्हें आले फिरौन से निजात दी थी। यसूमूनकुम सुअल अज़ाब, जिसने तुम्हें बदतरीन अजाब में मुब्तला कर रखा था। युज़ब्बिहूना अबनाअकुम, वह तुम्हारे बेटों को ज़िबह कर देता था। वह यस्तहयूना निसाअकुम, तुम्हारी औरतों को ज़िंदा रखता था। वफ़ी ज़ालिकुम बलाउम मिन रब्बिकुम अज़ीम, और ये तो तुम्हारे रब की तरफ से बहुत बड़ी आजमाइश थी। ये बला यबलू आता है इम्तिहान के लिए, आजमाइश के लिए, जाँचने परखने के लिए, यानी बहुत बड़ी आजमाइश थी तुम्हारे रस्ते। वाइज़ फ़र्क़ ना बेकुमुल बहरा,
اور یاد کرو وقت بھی جب اللہ نے تمہارے لیے سمندر کو پھاڑ دیا، فانجیناکم، اور تمہیں بچا کے نکال کر لے گیا، نجات دی، واغرقنا آل فرعون، اور آل فرعون کو غرق کر دیا، وانتم تنظرون، تمہارے دیکھتے دیکھتے، تمہاری نگاہوں کے سامنے تمہارے اس دشمن کو اللہ تبارک تعالیٰ نے سزا دی، کتنے احسانات تم پر کیے. واعظ وادنا موسیٰ 40 لیلا، اور یاد کرو وقت بھی جب موسیٰ کو ہم نے 40 روز کے لیے، دن رات کے لیے بلایا تھا، ثم اتخذتم العجل من بعده، اور تم نے حرکت کی اس کے جانے کے بعد پیچھے بچھڑے کی پوجا شروع کر دی، وانتم ظالمون، اس وقت تم بہت ظالم تھے، ثم عفونا عنکم من بعد ذلک، اس کے باوجود پھر ہم نے تمہیں معافی عطا کر دی، لعلکم تشکرون، تاکہ تم ہمارے شکر گزار بن جاؤ. واعظ آتینا موسی الکتاب، اور پھر وہ وقت بھی یاد کرو کہ جب ہم نے موسیٰ کو کتاب دی، والفرقان، اور فرقان عطا، لعلکم تہتدون، تاکہ تم اس کے ذریعے سے سیدھا رستہ اختیار کر سکو، ہدایت پر آ جاؤ. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ، اور یاد کرو جب موسیٰ نے کہا تھا اپنی قوم کو، یا قوم انکم ظلمتم انفسکم، اے میری قوم کے لوگوں، تم نے اپنی جانوں پر بہت ظلم کیا، وہ شرک کر کے، بچڑے کی پوجا کر کے، باتخاذکم العجل، کہ تم نے اخذ کیا یعنی عبادت کی بچڑے کی، فتوبوا الی بارئکم، تو توبہ کرو اپنے رب کے حضور، فتاب علیکم، فاقتلوا انفسکم، اور اپنی جانوں کو ہلاک کرو. یہ بہت بڑا پرج تھا جو بنی اسرائیل میں، 6 لاکھ پر مشتمل 12 قبیلے تھے، جن میں سے کم از کم 50,000 افراد، ہر قبیلے کو حکم دیا گیا کہ جس نے بھی ان میں سے وہ شرک اختیار کیا اسے اپنے ہاتھ سے قتل کر، یعنی وہ مرتد ہو گیا، اور مرتد کی سزا موت ہے. اب اس نے اللہ کو چھوڑ کے بچڑے کی پوجا کی، اور پھر اس پہ کچھ لوگ تھے جنہوں نے توبہ کر لی تھی، انہیں چھوڑ دیا گیا، لیکن کچھ لوگ تھے جو اڑے رہے اس پر، لہٰذا انہیں حکم ہوا کہ انہیں اپنے ہاتھ سے، اگر دوسرے قبیلے کو دیتے کہ بھائی تم قتل کرو، تو یہ آپس میں قبائلی اختلاف کی اور دشمنی کی صورت پیدا ہو سکتی، لہٰذا اپنے قبیلے کے خود لوگوں نے، اور کل تقریباً 50,000 افراد تہ تیغ کیے گئے اس مرتد ہونے کی بنیاد پر. ذالکم خیر لکم عند باریکم، یہی تمہارے حق میں تمہارے رب کے نزدیک خیر ہے، فتاب علیکم، تو اس وقت تمہارے رب نے تمہاری توبہ قبول کر لی، انہو هو التواب الرحیم، بے شک وہ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى، اور وقت بھی یاد کرو جب تم نے موسیٰ سے تقاضا کیا تھا، لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً، کہ ہم نہیں مانیں گے اس وقت تک، یقین نہیں کریں گے تمہاری بات کا، جب تک کہ تم اللہ کو ہمیں اپنی آنکھوں سے دکھاؤ، تم گفتگو کر کے آ رہے تو ہمیں بھی تو دکھاؤ نا، پھر ہم ایمان لائیں گے. فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، تو پھر اس وقت جو ہے دیکھتے ہی دیکھتے ایک زبردست صاعقہ، ایک کڑک نے جو ہے وہ آ لیا، اور تم بے جان ہو کر سب گر گئے. ثم بعثناکم من بعد موتکم، پھر اس نے تم جب بے جان ہو گئے تو اس نے تمہیں دوبارہ زندگی عطا فرمائی، لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر گزار بن جاؤ. اس کا تاریخ میں کوئی اس واقعے کا کوئی جو ہے وہ ذکر نہیں ملتا، لیکن کچھ ایسی کیفیت ہے کہ اس کڑک کی وجہ سے انسان کا بے ہوش ہو کے گر جانا بھی ایک ایسی صورت ہے جیسے کہ موت کی، لیکن اللہ کا اختیار ہے، بالفعل اگر موت آ بھی گئی ہو تو اللہ دوبارہ زندہ کر دے تو اس میں کون سی بڑی بات. اصحاب کہف بھی تو 300 سال تک جو ہے وہ غار میں سوتے رہے تو اللہ نے اٹھا کے کھڑا کر دیا، تو اللہ تو جسے چاہے زندگی عطا فرما دے، زندگی اور موت کا اختیار تو اس کے ہاتھ. وَزَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے تم پر بادلوں کا سایہ کیے رکھا. وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى، اور اس صحرا میں تمہیں من و سلوہ کی غذا فراہم کیا. اندازہ کیجیے 6 لاکھ افراد، یوں سمجھیں کہ 6 لاکھ مہاجرین اچانک کسی صحرا میں آ گئے ریگستان میں، نہ تو وہاں ٹینٹ ہیں، نہ وہاں کوئی بولو براز کرنے کا نظام ہے، نہ وہاں پانی ہے، نہ وہاں خوراک ہے. اللہ نے کیسے مینیج کیا؟ اللہ نے ہی مینیج کیا تو ہوا، انسان کے بس کی بات نہیں تھی. چٹان میں سے 12 چشمے دے دیے، من و سلوہ جو ہے وہ قدرتی طور پر آنا شروع ہو گیا، ٹینٹ نہیں تھے تو آسمان پہ بادلوں کا سایہ شروع ہو گیا، ریگستان جیسی جگہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ٹھکانے کا بندوبست کر دیا. کلو من تو یہ بات ما رزقناکم، اور تمہیں حکم دیا گیا کہ کھاؤ ان چیزوں میں سے جو اللہ نے پاکیزہ تمہیں بخشی ہیں. وما ظلمونا ولکن کانوا انفسهم یظلمون، لیکن تم نے پھر جو کچھ کیا، یعنی مقصود تو ذکر تو ان کے آباؤ اجداد کا ہے نا، جو اس وقت یہود موجود تھے، کہ تمہارے اسلاف نے جو کچھ بھی کیا تھا وہ ہم پہ تو کوئی ظلم نہیں کیا تھا، ہمارے ساتھ تو کوئی زیادتی کی نہیں تھی، بلکہ وہ اپنے آپ پر زیادتی انہوں نے ظلم کیا.
वाइस कुल नत कुल हाज़े हिल करिया, जब उनसे कहा गया था कि ये सब बस्ती जो तुम्हारे सामने, इसमें दाखिल हो जाओ। फकुलू मिनहा है सुशे तुम रगदम वतखुल बाबा सुजदा, और तुम वहाँ जाओ वहाँ से जहाँ से तुम्हें मिले, अल्लाह तुम्हें रिस्क फराहम करेगा, खाओ पियो मज़े से गुजारा करो। और लेकिन वहाँ दाखिल हो तो सजदा रेज होते हुए जाना, वकुल हित्ता तुन, और हित्ता तुन कहते जाना। इसका मतलब ये था कि अल्लाह हमारी खताओं से दरगुजर फरमा ले, अल्लाह हमें माफ़ कर दे। ये इब्रानी का लफ्ज़ है जो यहाँ आ गया, या रामायक का भी हो सकता है। नगफिर लकुम खतायाकुम, ताकि हम तुम्हारी खताओं से दरगुजर करें। वसा नजीदुल मोहसिनीन, और जो तुम में से मजीद नेकुकार होंगे, दर्जा एहसान पर होंगे, उन्हें मजीद अपने फजल व करम से नवाजेंगे। लेकिन तुमने क्या किया, फबद्दल लज़ीन ज़लमु क़ौलन गैर लज़ी क़ीला लहुम, तुम में से अक्सरियत वो थी जो बात उनसे कही गई थी कि ऐसे कहो, उन्होंने उसे बदल के कुछ और ही कर दिया। रिवायात में आता है कि उन्होंने हित्ता तुन की बजाय हिंता तुन मजाक की उसे बात बना ली। इसका मतलब था हमें गंदम दी जाए, हमें गंदम दी जाए, हमें खाने के लिए कुछ नहीं है। ये उन्होंने उठा करके बजाय इसके कि अल्लाह से मगफरत की दुआ करते हुए दाखिल होते, एक इस्तेहज़ा की कैफियत इख्तियार की जाए। फ़नज़लना अल लज़ीना ज़लमू रिज़्ज़म मिनस्समा बिमा कानू यफ़सकून, तो उसका नतीजा ये निकला कि हमने उन पर जो इस रविश को इख्तियार किए हुए थे अजाब नाजिल किया, और ऐसी सज़ा से दो चार किए जो कि वो हक़ बनता था उनका, और ये सज़ा थी उनकी नाफरमानियों की जो उन्हें दी गई। ये सज़ा किस किस शक्ल में आई कि कुरान मजीद में आगे तफसील से उसका जिक्र है, कभी बख्त नसर के हाथों, कभी टाइटस रूमी के हाथों, और इब्तदा में फिर जो है कभी अशूरियंस ने और कभी दीगर कौमों ने उन पर जरी होकर जो मामलात किए हैं। इस सिलसिले में बड़ी खूबसूरत एक किताब हमारे पास मौजूद है, मुसलमानों और साबिका उम्मतों का माजी हाल और मुस्तकबिल। ये डॉक्टर इसार अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह की एक तकरीर है, तसलसल है तकारीर का, उसका मजमूआ है। अगर आप चाहते हैं कि यहूद के सही मानों में वो हिस्ट्री की डिटेल आपके सामने आ जाए, तो यहाँ मकतब में हमारे पास किताब मौजूद है, तो वो किताब का ज़रूर मुताला करें। उसमें आपको बहुत सारे हकायक इंशाल्लाह आपके सामने खुल कर आएंगे कि क्या क्या मुशाबहतें हमारे और उनके दरमियान। इसलिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि वो सारे मामलात इस उम्मत पर वारिद होकर के रहेंगे जो कि उस उम्मत पर हुए थे, बिल्कुल ऐसे जैसे जूती के जोड़े का एक पैर दूसरे के मुशाबे होता है। हमें किस शय से बचना चाहिए, और ये ज़हन में रखिए ये सारे मामला जो बनी इसराइल के अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आ रहे हैं, ये महज उनके जरायम गिनवाने का मामला नहीं है, बल्कि मुसलमानों के साथ मोमिनों के सामने ये बात रखी है, कुरान को मानने वालों के सामने बात रखी जा रही है कि जो कुछ उन्होंने किया और अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी रहमत से उन्हें महरूम करके माजूल कर दिया उस मरतबे पर से जो उन्हें पहले हासिल था, अन्नी फजलतुकुम अलल आलमीन का मरतबा। ऐसा ना हो कि तुम भी वही रूए तर्ज अमल इख्तियार करो और नतीजा फिर उसी तरह का तुम्हारे साथ भी किया जाए। अल्लाह की सुन्नत कभी तब्दील नहीं होती, अल्लाह का कानून कभी तब्दील नहीं होता, लिहाजा अल्लाह की लाठी भी आवाज़ है, उससे बचना हमारे लिए ऐसे ही मुमकिन है कि हम वो तर्ज अमल इख्तियार करें जो वाकई मोमिन का है और मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती का है, न कि यहूद व नसारा की नकाली शुरू कर दें और उनके वो जरायम जो उन्होंने किए थे उन्हें इख्तियार करें। अल्लाह तबारक व तआला हमें बचने की तौफीक अता फरमाए। ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين كتاب الله للأرواح روحه